अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी वीडियो 30 बोर ओरिजिनल नोरिंको पिस्टल के बारे में है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये 7 शॉट की इसकी मैगज़ीन है। तो सिंपली ये देखें, सिल्वर रंग में है, जो ये 310 सीरियल में और नायाब है। और इसके प्राइस के हवाले से भी बताऊंगा आपको। ये थोड़ा सा लाइट का मसला है, लेकिन ये अपने ओरिजिनल स्टील कलर के ऊपर ये प्रिंटिंग हुई हुई है। ये कलर नहीं है, ये स्टील है। और इसकी सीरियल यहाँ पे लिखी हुई है, 310 नंबर की सीरियल है। और इसके एक पुर्जे के ऊपर, अंदर बैरल के ऊपर भी सेम इसके नंबर हैं। तो ये बहुत बेहतरीन पिस्टल है सेल्फ़ डिफेंस के लिए भी। और सिंपली इसका तरीका ये है कि इसको पीछे किया और इसकी आप साउंड चेक करें, 1 2 और रेडी टू फायर। ये इसकी मैगज़ीन है। इस मैगज़ीन ये मैंने इसकी मैगज़ीन स्पेयर ली थी। इसके नीचे भी इसके अपने नंबर लिखे हुए हैं। ये किसी और मतलब ये इंपोर्ट करवाई थी ये मैगज़ीन, तो इसका भी इसके नंबर लिखा हुआ है। बाकी ये 2 मैगज़ीनें इसके साथ, इसकी अपनी मैगज़ीन है, इसके ऊपर इसका अपना नंबर लिखा हुआ है। सेम यही नंबर इसके बैरल के ऊपर भी लिखा हुआ है। तो अभी पिस्टल मैं खोलूँगा नहीं, क्योंकि ये स्क्रैच पड़ जाएंगे। बिल्कुल ब्रांड न्यू पिस्टल है, यूज़ नहीं हुआ, एक फायर नहीं हुई इसके ऊपर। और इसकी जो प्राइस है वो मार्केट में तकरीबन आज तकरीबन कोई 75 से 80 हज़ार के दरमियान है। अगर किसी के पास पड़ा हो, इस रंग में ये पिस्टल नहीं मिला। ब्लैक में मिल जाता है, लेकिन इस रंग में मिलना बहुत, इधर ये करीब करें, इधर ये टैग भी लगा हुआ है इसके ऊपर छोटा सा। तो बाकी इसके जो ये नंबर हैं इसके जो मैगज़ीन के, वो सेम। अब ये 6315 है, तो ये भी 6315 बिल्कुल एग्जैक्टली मैगज़ीन के ऊपर। 310 नंबर सीरियल की ये मैगज़ीन है, ये पिस्टल है 310 नंबर का। तो बहुत ही इसकी ग्रिप, हैंड ग्रिप भी बहुत प्यारी है और सेल्फ डिफेंस के लिए अच्छा है। 7 शॉट इसकी मैगज़ीन है, आप चेक कर सकते हैं। इसके अंदर मैंने राउंड्स 5 ही डाले हैं और ये भी 311 के राउंड्स हैं। तो इसके अंदर आप 5 ही राउंड रखें, क्योंकि अगर इसके अंदर 7 राउंड रखेंगे तो इसकी जो स्प्रिंग है वो लूज़ हो जाएगा। देखें, ये बिल्कुल इसका सिरा ऊपर की तरफ उठा हुआ है। ये इसमें एक अच्छी बात है, क्योंकि लोकल मैगज़ीन आपको पता है वो अच्छे मटेरियल से नहीं बनी होती। तो बाकी अगर आप इसकी मैगज़ीन स्पेयर लेना चाहते हैं जिस तरह मैंने ली है, तो ये तकरीबन 5 से 6 हज़ार की मैगज़ीन, इसके ऊपर भी अपना नंबर लगा हुआ है, सीरियल नंबर। तो ओरिजिनल होती है जी। तो अगर आप ओरिजिनल परचेज़ करें तो बहुत बेहतर है। थोड़ा सा कॉस्टली ज़रूर है, लेकिन ये पायदार है, लाइफ टाइम चलेगी ये चीज़ आपकी। तो बाकी इसमें आपने कभी भी 7 राउंड नहीं डालने। देखें, ये ऊपर को उठा हुआ है इसका, तो इसके अंदर आपने 5 ही राउंड डालने हैं, ताकि इसका स्प्रिंग लूज़ ना हो। कोई भी मतलब ये फुल आपने इसको भरना नहीं है। तो ये पिस्टल आप ले सकते हैं, 30 बोर में सबसे बेस्ट है। तो इसके अलावा मैं एक और वीडियो बनाऊंगा ज़स्तावा के ऊपर, जो कि लोकली मेड है, लेकिन उसमें सामान सारे मैगज़ीनों समेत तमाम सामान उसके ओरिजिनल हैं। उसके ऊपर एक अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा। लेकिन फ़िलहाल देख लें पिस्टल को, बहुत प्यारा पिस्टल है। इसकी हैंड ग्रिप भी बहुत प्यारी है। आप इसको सिंपली और ये रेडी टू फायर हो जाएगा। बहुत ज़बरदस्त पिस्टल है। हाँ, हैंड ग्रिप भी इसकी बहुत अच्छी है। अगर आप लेना चाहते हैं तो आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। सबसे पहले ये कि आपको इसका लाइसेंस आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। लाइसेंस के बगैर कोई भी वेपन ना रखें, क्योंकि ये इलीगल है। और पाकिस्तान में आपको लाइसेंस बआसानी अपने डिस्ट्रिक्ट में से कहीं से भी आप कर लें, वो आपको मिल जाएगा। तो मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें और अगली वीडियो का इंतज़ार करें। इंशाल्लाह ज़स्तावा के ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगा। और अल्लाह आपको खुश रखे जी। अल्लाह हाफ़िज़।